रियलमी वायरलेस 2 नियो नेक बैंड है ये। ऑन तो करो पहले। हाँ नहीं करो, वीडियो बना वीडियो तो बननी है। हम करना दिखा अनबॉक्सिंग करते हैं ना हुआ ना, दुकान ज्यादा चल रही है। लो एक बिल बना चलिए। ए ऊपर का मुंह खोलो बड़े भाई। 1100 रुपया का बैंड है। कौन सा यूएंडाई? युगांडा है। युगांडा सबसे बढ़िया क्वालिटी इसका बैकअप है। ये वायरलेस भी है, वो सॉरी ये बैटरी सिस्टम होता है ऑटो कट।